वाह वाह, वेरी नाइस। ये देखो डंपर ट्रक जा रहा है। वाह, ये कहाँ जा रहा है देखो। अरे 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 अरे, ये तो चट्टानों में चढ़ गया है। चलो देखते हैं। वाह, चलो चलो, अब क्या होगा। यहाँ तो पानी दिख रहा है। अब ये कहाँ जाएगा देखते हैं। चलो, वाह, वेरी नाइस। चलो, यहाँ तो लग रहा है कुछ आने वाला है। ये देखो, ये तो नाव आ गया। ओह नो, ये गाड़ी कहाँ चढ़ गया। ये देखो, ये तो नाव में तैरने लगा देखो। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो, अब देखते हैं ये कहाँ जा रहा है देखो। ये तो लग रहा है मछली पकड़ने वाला नाव आ गया है। चलो चलो चलो, ये तो मछली पकड़ने चला गया। वाह, ये तो बहुत स्पीड तैर रहा है। ये देखो, वाह वाह, वेरी नाइस। ये तो बहुत स्पीड तैर रहा है पानी में। ये देखो, बहुत पानी दिख रहा है यहाँ पे। वाह, यहाँ पे तो मछली भी है बहुत सारा देखो। चलो, ये नाव तो खड़ा हो गया है। अब देखते हैं किधर जाता है ये नाव। वेरी नाइस। चलो चलो, ये तो नाव रुक गया है। अब इसे क्या करना पड़ेगा देखते हैं। चलो, ये तो मछली पकड़ने आया है। देखते हैं। ये देखो, मछली आ गया है। ये देखो, मछली तो डंपर ट्रक में लोड हो गया है। ये देखो, वाह, वेरी नाइस। ये मछली तो दौड़ रहा है देखो, बहुत बढ़िया। चलो, ये तो एक मछली आ गया है डंपर ट्रक में। ये देखो, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ओह नो, मछली तो पलट गया। ये देखो, फिर से इसे उठाते हैं। चलो चलो, ये देखो, वाह, फिर से मछली लोड हो गया है। चलो चलो, देखते हैं। ये मछली तो दौड़ रहा है। ये देखो, बहुत बढ़िया मछली। ये देखो कैसे दौड़ रहा है। वेरी नाइस। चलो, इस डंपर ट्रक को लेके चलते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। अब हम लोग चलो इस ऑयल टैंकर को चलाते हैं पानी के ऊपर। देखो, वाह, वेरी नाइस। ओह नो, ये पानी में कैसे चक्का घूम रहा है इसका। ये देखो, वाह, वेरी नाइस। ये देखो, ये तो बहुत बढ़िया डंपर है, ऑयल टैंकर है। चलो चलो, ओह नो, ये तो डूब रहा है पानी में। चलो, इसे बचाते हैं। ये देखो, ओह नो, इसका चक्का घूम रहा है। ये देखो, वाह, ये तो पानी में डूब गया। चलो चलो, वाह, पानी में चला गया अंदर। यहाँ तो बहुत गहरा दिख रहा है। ये तो ऑयल टैंकर अंदर ही जा रहा है। चलो, अब हम लोग यहाँ पे इस डंपर ट्रक में मिट्टी को लोड करते हैं। वाह, चलो डंपर ट्रक में लोड करते हैं। वाह, जैसे भी, चलो जैसे भी, मिट्टी का खुदाई करो। वाह, ये आगे वाला से हम लोग खुदाई करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो, इसमें हम लोग मिट्टी को डालते हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो, और मिट्टी भरते हैं हम लोग। इस मिट्टी को लेकर चलेंगे हम लोग। गड्ढा में भरना है मिट्टी। चलो चलो, वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो चलो डंपर ट्रक, चलो मिट्टी को लेके चलो। वाह, चलो चलो चलो, लेके चलते हैं यहाँ पे और आगे। चलो, वाह, यहाँ पे मिट्टी लोड हो गया है। चलो, अब हम लोग मिट्टी को नाव में इस पार से उस पार करना है। ये देखो, मिट्टी भरा हुआ ट्रक आ गया है। चलो, ये चलो नाव से लेके चलते हैं। यहाँ तो बहुत क्लीन पानी दिख रहा है, इस पार से उस पार दिख रहा है। ये देखो, चलो डंपर ट्रक को पार करते हैं, नदी में उस पार करते हैं। चलो, वाह, बहुत बढ़िया। चलो, ये तो रुक गया है, ये तो नाव रुक गया है। चलो, इस नाव को हम लोग उधर लेके चलते हैं। यहाँ तो बहुत पत्थर दिख रहा है। चलो चलो, नाव चलने लगा। वाह, वेरी नाइस। चलो नाव, चलो चलो। और नो, यहाँ तो टकरा गया पत्थर से। चलो, उधर लेके चलते हैं नाव को, मिट्टी को पार करना है। वाह, बहुत स्पीड जा रहा है ये नाव। चलो, ये तो नदी पार हो गया है।